एडिक्विटी जहाँ हो वहाँ ड्रामा ना हो, ये हो नहीं सकता। आज एसएससी सीएचएसएल का टाइपिंग टेस्ट था। टाइपिंग टेस्ट के लिए 2 घंटे तक तो एंट्री हुई नहीं। जिस समय एंट्री का टाइम था उस समय से भाई एंट्री 2 घंटे तक हुई नहीं, और जब हुई तो टाइपिंग टेस्ट भी हुई और इसको कैंसिल भी कर दिया गया। तो ये ड्रामा नहीं है तो क्या है। और नया डेट भी दे दिया गया कि आपकी जो टाइपिंग है 22 अप्रैल को रीटाइपिंग ली जाएगी। तो ये भाई एग्ज़ाम डेट मिलेगा, एग्ज़ाम होगा, उसको कैंसिल कर दिया जाए और अब फिर आपको न्यू जो है डेट मिल जाएगा। तो ये ड्रामा से कम नहीं है बच्चों के लिए, ठीक है। बाकी इस जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए हमें फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच।